चलो फटाफट मैं इसे ठीक कर लेती हूँ, क्योंकि मुझे माँ दुर्गा का दर्शन भी करने जाना है। अरे बेटी ये देखो, मैंने तुम्हारे लिए कछुआ को पकड़ के लाया हूँ। वाह पापा ये कितना सुंदर है, ये देखो ना मैंने क्या लिया है। अरे रुक, मुझे ये दिखा, ये देखो अंदर से कितना काला भी और कितना बेकार भी हो चुका है। अब ये कोई काम का नहीं है, तू यहाँ से चली जा। अरे छोटी लड़की तू इसके वजह से रो रही है, रुक मैं इसे ठीक करके लाता हूँ और हम दोनों चलेंगे माँ दुर्गा का दर्शन करने। चलो फटाफट इस गोल लकड़ी को काटते हैं, जिसके बाद हम इसको गोल बनाते हैं। या थोड़ा और जोर लगा किया, ये कितना बढ़िया रे यार। ये देखो मैंने गोल कर दिया। ये देखो छोटी मैंने इसे ठीक कर दिया। अब चलो हम दोनों मिलकर माँ दुर्गा के दर्शन करके आते हैं। तब तक आप लोग मेरे वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर लेना प्लीज यार।